पार्वती मुझे दे दो, मैं उसे अपनी पत्नी बनाना चाहता हूँ। हे दुष्ट अंधकासुर, जिस स्त्री को तुम अपनी पत्नी बनाना चाहते हो वो स्वयं इस संसार की माता है। लौट जाओ, नहीं तो तुम्हारा सर्वनाश हो जाएगा। संजीवनी लेकर आएगा। धीरज रखो मेरे साथियों, धीरज रखो। वो देखो प्रभु, हनुमानपुरा द्रोणगिरी पर्वत लेकर आ रहा है। सजा दूंगा कि मृत्यु के नाम से भी तुम ऐसे काम उठोगे। सेवकों, पकड़ो इस मरकट को। रावण छान आहे ना, रावण बघ ना रावण। और इसकी कोश को आग लगाओ। चला, चला सरका बाजूला।